रुको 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 रुको, आपका मम्मी पापा आपको सुअर, बिल्ली, गधा, कुत्ता बोलता होगा। हाँ, मेरे को भी बोलता है। तो हमारे एक प्रजाति, एक कुत्ता यहाँ पर गाइस बीच में फंस गया है और मेरा लेवल देख लो 101 चल रहा है। और भाई साहब मैं इसको बचा ही नहीं पा रहा हूँ। बताओ भाई कैसे भी कैसे करूँ, ये भाई मक्की पक्की आके हमको मार दे रहा है। अब भाई दिक्कत वाली बात ये है कि भैया नीचे है दोस्तों केमिकल और ऊपर है मधुमक्खी, वो भी एक एक नहीं दो दो। अब भाई हमको इस कुत्ते के बच्चे को बचाना ही है क्योंकि ये हमारा प्रजाति से बिलोंग करता है। तो हम जो भी टेक्निक लगा रहे हैं सबके सब फेल हो रहा है। और भाई साहब मैंने ये शब्द लगा लिया कि आज मैं ये कंप्लीट नहीं किया तो आप लोग लाइक कोई नहीं करना, ठीक है? कंप्लीट करूंगा तो ही लाइक करना। ये शायद